Davis cycle of erosion, and as Davis has equally given a separate definition for it, right? अब इसको हम क्या करेंगे, जैसे ये introduction कर दिया, now Hello Hiral, how are you? Fine. Fine, okay. And what about your studies? It's good. It's going good, okay. So, do you have any doubt in this test or that test we have conducted? Yes. Doubt have come? Test mein matlab, agar question jis hisab se aata hai, to us intro kaise karna hai, uska body, uska conclusion. Body to theek hai ki question ke hisab se hum likh lete, par conclusion kaise likhna hai na, ye thoda doubt hota hai. Okay. To matlab, स्ट्रक्चर इन द सेंस है ना, सो वेरी मच कन्फ्यूज. जैसे अब देखो दिस क्वेश्चन है ना, डिस्कस द व्यूज ऑफ डब्ल्यू एम डेविस ऑन साइकिल ऑफ इरोजन. ओके, अब देखो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इन फैक्ट व्हाट इज द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन. द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन इज के व्हाट डेविस वॉज ऑफ द ओपिनियन अबाउट दिस साइकिल ऑफ इरोजन और हाउ इरोजन यू नो गेट works into, right, or it leads to the modification of landform. That is what the demand of the question. अब इसमें हमको structure कैसे करना है कि जैसे तुमने बोला sir introduction, main body, conclusion, ठीक है? तो देखो it seems now कि that either of this point, वो चाहे introduction हो, चाहे main body हो और conclusion हो, it should reflect this demand of the question. क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर important क्या कोई चीज़ अगर है while writing you know an answer, तो वो है हमारी demand of the question. It may be you may write you know like an essay over on this Davis cycle of erosion, 1000 words, 1500 words or possibly more, right? But humko sara nahi likhna hai, right? What it just you know need to be concise and presented ke jo ye demand fulfill kar sake. Okay, jaise ab this question introduction can be as let's say you have already done ki kya karenge hum ki first we'll briefly introduce with the answer. It's about Davis, who he was, right? He was like an American geomorphologist, and he presented his very, you know, pioneer concept, the very first concept as like cycle of erosion or geomorphic cycle of erosion way back in 1899, right? So, ye hamara introduction ho gaya. Now, ab what, ab jab usne pucha humko Davis cycle of erosion, and as Davis has equally given a सेपरेट डेफिनेशन फॉर इट, राइट? अब इसको हम क्या करेंगे, जैसे ये इंट्रोडक्शन कर दिया ना, इसको हम एक हेडिंग में लिखेंगे, जैसे व्हाट यू डिड, यू जस्ट यू नो प्लेनली कंटिन्यूड विद द डेफिनेशन गिवन बाय द डेविस. नो, इसको हम क्या करेंगे एक बॉक्स में या द वे लाइक राइट डेफिनेशन और हाउ ही डिफाइंड इट, राइट? फिर इसमें लिखेंगे हम ना, सी एज यू हैव गिवन ना दिस इन टू इन्वर्टेड कॉमा. Always you remember, कुछ ऐसे हमारे रिपीटेटिव क्वेश्चन, जैसे ये क्वेश्चन है रिपीटेटिव क्वेश्चन, तो ऐसे क्वेश्चन में क्या होना चाहिए, हमको ये क्वेश्चन के जो की थीम्स है ना, ये टिप ऑफ टंग होने चाहिए कि इसमें ये जो हम इन्वर्टेड कॉमा में स्टेटमेंट लिखेंगे, ये स्टेटमेंट वर्ड टू वर्ड सेम हो, समझ रही हो? Then geomorphic cycle is a time period in which an uplifted topography undergoes a transformation ending into a sculpture with featureless plain, that is peneplain, right? ये क्या होगी word to word definition that is given by Davis, right? देखो अब तुमने जो ये definition जैसे मान लो यहाँ लिखी, right? तो ये definition ये तुम्हारे अपने words में लिखी है, और मैंने definition लिखी है you know like keeping word to word. कहाँ पे ज़्यादा marks मिलेंगे? Yes, right. So that gives, you know, evaluator as well this idea कि हाँ कि आपका content का strength कितना है and equally how serious you are about this topic, right? तो ये हो गया ये this one, right? This equally forms a part of our introduction ऐसे, ठीक है? तो हमने topic में introduce कर दिया, तुमने पूछा कि सर कैसे structure करेंगे, ठीक है? Next now there's like as assumptions, okay? Assumptions. अब assumptions हमें क्या होने चाहिए? Assumption. अब देखो ये question repetitive question है, तो ऐसे question ना हमारे सारे पॉइंट्स, की पॉइंट्स होने चाहिए सारे. सो एज यू मेंशन कि इरोजन स्टार्ट्स अर्ली ओनली आफ्टर द अपलिफ्टमेंट प्रोसेस इज कंप्लीटेड, ठीक है? सो दिस वन ट्रायो ऑफ डेविस ये अजम्पशन नहीं है. ओके, ट्रायो ऑफ डेविस इज रादर द वेरी सोल ऑफ दिस साइकिल ऑफ इरोजन.
ना, तो इसको हम अजम्पशन नहीं कंसिडर करेंगे, ये तो एक साइकिल ऑफ इरोजन का सोल है या बेस है. दिस इज व्हाट द बेस ऑन विच डेविस फाइनली कमिंग लाइक टू द कंक्लूजन कि दैट लैंडफॉर्म विल रादर ट्रांसफॉर्म इनटू ए फीचरलेस प्लेन. ठीक है, सो देन फिर ये लिखा जैसे बाकी तो द प्रोसेस ऑफ अपलिफ्टमेंट डन. ही प्रेजेंटेड हिज थ्योरी साइकिल ऑफ इरोजन इन थ्री स्टेजेस, नेमली यूथफुल, मिडल एंड ओल्ड स्टेजेस. फाइन, तो ये कुछ आपने अजम्पशंस लिख दिए. फाइन, स्ट्रक्चर देखो बन रहा है, फ्लो देखो, द इंट्रोडक्शन विद द डेविस, देन डेफिनेशन गिवन बाय हिम, देन अजम्पशन. ठीक है, नाउ व्हाट आर हिज प्रपोजिशंस और प्रोसेस, है ना, प्रोसेसेस. अब इसको हम क्या करेंगे, लाइक जैसे हेडिंग रखेंगे प्रॉपरली कि इवैल्यूएटर शुड हैव, जैसे ये देखो हमारा आंसर शुड हाउ यू नो हाउ इट शुड लुक लाइक, हमारा आंसर लगना चाहिए जो एक ये ना क्या कहते हैं थाली होती ना, थाली है ना, थाली में जैसे पूरे हर कोई सब्जी सारी यू नो दैट ग्रेवी सब्जी सारे अलग अलग है, जो राइस है वो अलग रखा है, जो रोटी है वो अलग रखी है. सो आवर आंसर शुड बी लाइक दैट काइंड ऑफ प्लेटर इन विच कि हमने इवैल्यूएटर को इतना सेग्रीगेटेड फॉर्मेट में दिया है सो दैट इवैल्यूएटर विल रादर गेट टू नो कि इसके माइंड में भी वो उतनी ही चीज वेल स्ट्रक्चर्ड है ना. देखो लाइक हम स्ट्रक्चर्ड आंसर कब लिख पाएंगे, व्हेन दैट इज प्रीटी मच क्लियर टू यू और मी एज वेल, है ना. जब तक हम क्लियर नहीं होंगे वी वोंट एबल टू राइट दिस थिंग एज वेल. ठीक है, सो प्रोसेसेस की हेडिंग रखी, देन यूथफुल स्टेज. अब इससे पहले यू नो देयर इज ए वेरी फेमस ग्राफ ऑफ डेविस, है ना. ये ग्राफ अगर आपके आंसर में नहीं होगा दैट रादर गिव्स इवैल्यूएटर एन इंप्रेशन कि आपको ये थ्योरी सही से पता नहीं है, बिकॉज दैट इज रादर अगेन जस्ट लाइक स्ट्रक्चर प्रोसेस टाइम दैट ग्राफ इज इक्वली सोल ऑफ दिस डेविस प्रोपोजिशन. तो वो ग्राफ यहाँ पे आना चाहिए, राइट. हाँ, यू हैव टू ड्रॉ दिस स्मॉल माइक्रो डायग्राम्स एज वेल विद रिस्पेक्ट टू स्टेजेस ऑफ इट्स फॉर्मेशन, बट ये क्यूमुलेटिव ग्राफ वाली स्टेज भी आनी ही चाहिए, है ना, ये आनी ही चाहिए यहाँ पे. गेटिंग दिस, राइट. फिर यूथफुल स्टेज में हमने क्या किया, दैट्स गुड दैट यू हैव रिटन द कंटेंट, है ना, कि स्टेज स्टार्ट्स ओनली आफ्टर द अपलिफ्टमेंट इज कंप्लीट. वर्टिकल इरोजन ये डोमिनेंट है, है ना. स्ट्रीम लेंथनिंग फेनोमेना या स्ट्रीम ओरिजिनेट हो रही है, पहले स्ट्रीम्स कम थी, नाउ स्ट्रीम्स हैव यू नो नंबर हैज नाउ स्टार्टेड टू इंक्रीज एंड इन द लेटर फेज वी शेप वैली एंड दैट हैज स्टार्टेड टू टेक शेप, जैसे यहाँ पे यू हैव शोन इन द डायग्राम. ठीक है, फिगर. सो दैट्स गुड. मिडल स्टेज या हाँ, दैट स्टेज इज रादर मोर अप्रोप्रिएट, mature stage में फिर क्या रहेगा, lateral erosion is dominant, lateral erosion that means widening, absolute relief and in this very valley widening is predominant, steep slope is created. Now, अब देखो, then old stage, okay, see, monad necks are for being created, okay, ठीक है, so that is absolutely fine with कि तीन stages आपने यहाँ पे explain कर दिया, ठीक है. अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, व्हाट एल्स, जैसे अभी दिस क्वेश्चन इज प्रीटी मच यू नो थ्योरेटिकल इन नेचर, बट जैसे एक और क्वेश्चन आएगा मैं वहाँ पे बताता हूँ, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं ना, इसमें यहाँ हम कोई एक रिवर का एग्जांपल लेके इसको प्रेजेंट कर सकते हैं स्टेजेस, है ना. सी, अब अगर इवैल्यूएटर जैसे मोर और लेस एवरी स्टूडेंट इज गोइंग टू राइट इन द सेम वे व्हाट वी आर सपोज टू, अगर हम यही स्टेजेस अगर गंगा रिवर के रिस्पेक्ट में एक्सप्लेन कर दें, अगर यही स्टेजेस हम अगर मिसिसिपी रिवर के रेफरेंस में या अमेजॉन के रेफरेंस में किसी एक रिवर के, सो दैट फॉर अमेजॉन रिवर फॉर से दैट एग्जांपल इन द यूथफुल स्टेज इट फॉर्म दिस वे, है ना, इन मैच्योर स्टेज एंड इन द ओल्ड स्टेज, राइट. इवैल्यूएटर विल गेट सम यू नो नॉट न्यू इनसाइट आई वुड से बट काइंड ऑफ अ डिफरेंट आंसर, गेटिंग. केस स्टडी, हाँ, केस स्टडी बट इंटीग्रेटेड केस स्टडी, मतलब ये स्टेजेस लिख दिए उसके बाद हमने केस स्टडी मतलब लिख के मतलब समझा दिया. हाँ, ये कर सकती हूँ, जैसे यहाँ पे तुमने किया भी है ना, इन द कंक्लूजन दैट इट सीम्स के दैट डेवी साइकिल ऑफ इरोजन आइडेंटिफाई द करंट माउंटेन्स एज एंड देयर स्टेजेस ऑफ इरोजन द यूटिलिटी ऑफ दिस साइकिल. ठीक है, एज फ्रॉम दिस साइकिल ऑफ इरोजन अपलाशियन माउंटेन्स इन यूएस एंड दैट दे आर गोइंग थ्रू ए मिडल स्टेज ऑफ इरोजन एज द वैलीज आर वाइड एंड स्लोप्स आर स्टिप. ठीक है, सो यस, बट अब इस क्वेश्चन में व्हाट अबाउट द लिमिटेशंस ऑफ दिस मॉडल, क्रिटिसिज्म भी तो आना चाहिए. सी, क्वेश्चन सिर्फ डिस्कस द व्यूज ऑफ डेविस, बट इन दिस व्यूज इक्वली काउंटर व्यूज आर आल्सो एक्सपेक्टेड, है ना, कि जो लिमिटेशंस मतलब क्या काउंटर व्यूज है, कि जो डेविस ने बोला है उसको जो एक्सेप्ट कर रहे हैं वो तो उसके सपोर्टर हो गए, तो काउंटर व्यूज ये लिमिटेशंस के टर्म में, तो व्यूज में काउंटर व्यूज भी आने चाहिए, दैट मेक्स योर आंसर रादर कंप्लीट. गेटिंग दिस थिंग, है ना, सो यू आर सपोज टू राइट इट इन दिस वे. एक और क्वेश्चन है देखो, जैसे दिस वन, कौन सा वाला, दिस वन,
ना विद द हेल्प ऑफ ये इंट्रोडक्शन कंक्लूजन मेन बॉडी समझ आ गया ओके फाइन ना दिस क्वेश्चन फोर्थ वन विद द हेल्प ऑफ सुटेबल स्केचेस डिस्क्राइब दिस थ्री स्टेज माउंटेन जेनेसिस प्रोसेसेस अलॉन्ग विद सुटेबल एग्जाम्पल्स फाइन अब देखो जैसे व्हाट आई वाज ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू इन द फर्स्ट क्वेश्चन इटसेल्फ राइट अब देखो इसमें क्या है एज यू मेंशन कि कोबर राइट सो ही वाज अ जर्मन साइंटिस्ट जियोलॉजिस्ट ही प्रपोज्ड हिज थ्योरी ऑफ द थ्री स्टेज साइक्लिकल इवोल्यूशन ऑफ माउंटेन जेनेसिस ओवर हियर इसने कुछ कोर प्रिंसिपल रखे ही बीइंग ए कॉन्ट्रास्टनेस इन नेचर तो ही बिलीव कि अर्थ कॉन्ट्रैक्शन हो रही है ड्यू टू दिस कॉन्ट्रैक्शन देयर इज ए काइंड ऑफ फोर्स दैट इज ट्राइंग टू क्रूज दिस क्रेटोजेंस टुवर्ड्स ईच अदर वेयर इज डायग्राम ओवर हियर यहाँ पे कर सकते थे ना कि अर्थ जैसे कॉन्ट्रैक्ट हो रही है तो ये जो क्रेटोनिक मासेस है ना ये क्या कर रहे हैं दे आर मूविंग टूवर्ड्स ईच अदर देखो यू इट विल फील लाइक कि सर मैंने यहाँ पे तो बना दिया है ना बट सी यहाँ पे जब अगर हम ये चीज़ एक्सप्लेन कर रहे हैं विथ रिस्पेक्ट टू अर्थ ये तो विथ रिस्पेक्ट टू टू क्रेटोजेंस है ना विथ रिस्पेक्ट टू अर्थ इफ यू वी वॉन्ट टू तो यहाँ पे हमको वो भी तो एक छोटा सा कितना हाउ मच इट विल बी टेकिंग राइट हार्डली फ्यू सेकेंड्स दो या तीन सेकेंड है बट आपके आंसर में ना ये एक एडिशनल एज होगा है ना जो बाकी इसमें नहीं होगा सो दिस वन देन अब इसमें क्या है जैसे यहाँ पे दिया विथ सुटेबल एग्जाम्पल्स ना अब मैं क्या किया होता आई वुड रैदर प्रीफर टू राइट दिस आंसर इन टर्म्स ऑफ जैसे वॉट यू हैव डिड यू टू हिमालयन माउंटेन रेंजेस एट दिस फॉर्मेशन है ना या हम इसको रॉकीज भी ले सकते हैं या हम इसको एंडीज भी ले सकते हैं ना ऑल अदर फोर माउंटेन चेन्स ना यू विल फाइंड हियर यू कुड हैव टेकन कंसिडर और वी कैन एक्सप्लेन थ्री स्टेज साइक्लिकल इवोल्यूशन ऑफ कोबर्स मॉडल बाय मीन्स ऑफ द रॉकीज माउंटेन अपलिफ्टमेंट फिर हमने क्या किया होता लिथोजेनेसिस या द रॉकीज फॉर द रॉकीज माउंटेन फॉर्मेशन अकॉर्डिंग टू द कोबर दिस टू क्रेटोजेंस आर रिस्पॉन्सिबल ओके दिस टू क्रेटोजेंस क्रेटोजेंस ऑफ द पैसिफिक प्लेट राइट एंड पैसिफिक क्रेटोजेन एंड देन नॉर्थ अमेरिकन या अगर हिमालयन के केस में ही लिखना है तो रादर यूरेशियन एंड एशियन ठीक है तो ये वाला अब फिर क्या किया हमने देन हमने इसी प्रोसेस को ही लिखा बट क्या किया हिमालयास के रिस्पेक्टिव पॉइंट्स यहाँ पे पुट इन कर दिए देखो एक्सप्लेनेशन भी हो गया सुटेबल एग्जाम्पल्स भी आ गए और नेक्स्ट यहाँ पे फिर से क्या कर सकती हो केस स्टडी डाल दो राइट वेर इन यू विल फाइंड हमने दो एग्जाम्पल्स डाल दिए राइट अब जैसे व्हाट यू डिड यहाँ पे तुमने हिमालयन माउंटेन रेंज लिखा कितना एग्जाम्पल हुआ एक यहाँ पे कितना पूछा है एग्जाम्पल्स इट मीन्स मल्टीपल एग्जाम्पल्स इट इज एक्सपेक्टिंग राइट तो फिर हमें क्या था यहाँ एक एग्जाम्पल करते एक केस स्टडी में करते या हम लिथोजेनेसिस में एक करते ओरोजेनेसिस में किसी एक और माउंटेन को ऐड करते रॉकीज एंड एंडीज ना हिमालयस एंड एंडीज एंड देन लिथोजेनेसिस एज लाइक फॉर द हिमालयस एंड एंडीज फॉर द केस ऑफ रॉकीज एज वेल इट लीड्स टू दिस काइंड ऑफ फॉर्मेशन सी देखो हमारे पास दो से तीन एग्जाम्पल्स हैव ऑलरेडी बीन एडेड इनटू दिस आंसर अब देखो ये आंसर कौन सा बेटर होगा Yes, ये integrated in a sense, the theoretical process and along with the examples, case study, what we have done, integration के साथ हमने इसको present कर दिया तो ये हमारा answer अब ज़्यादा appreciated है ना ये ज़्यादा relevant है then again over in this answer क्या हुआ limitations are not being mentioned है ना मतलब what आपने क्या किया what you try to then क्वेश्चन ने अगर सिर्फ प्रोसेस पूछी तो प्रोसेस है नो राइट व्हाट यू हैव टू लुक फॉर कि हम एडिशनली कुछ पॉइंट्स कैसे पुट इन करेंगे है ना एडिशनल अगर व्यूज है तो काउंटर व्यूज होने चाहिए थ्योरीज है तो लिमिटेशंस भी होने चाहिए बिकॉज इट्स नॉट द केस दैट कोबर्स माउंटेन थ्योरी इज परफेक्ट बिकॉज लेटर इन द प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी यू विल फाइंड दिस थ्योरी वॉज एब्सोल्युटली निगेटेड है ना कि हमने फिर इस थ्योरी को मतलब वो एक्सेप्ट नहीं किया रादर प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी वॉज एक्सेप्टेड फॉर द फोल्ड चेन माउंटेन फॉर्मेशन तो फिर वो भी तो वहां पे रिफ्लेक्ट होनी चाहिए ना राइट तो ये होगा बाकी तो फिर दैट्स ऑल फाइन विद यू हैव मेंशन मेनी एग्जांपल एप्लीकेशन एप्स एंड यू राइट बट द कंक्लूजन ये यहां नहीं होना चाहिए तो एग्जांपल से कंक्लूजन में यू हैव टू कीप ऑन एडिंग फ्यू स्टेप्स है ना अब इसका कंक्लूजन कैसे करेंगे राइट दस इवन इफ लाइक प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी इन द लेटर टाइम हैज प्रपोज्ड अ बेटर कंसेप्ट और आइडिया फॉर द फोल्ड चेन माउंटेन फॉर्मेशन Kober's geosynclinal theory needs to be appreciated on this ground that it has led to a new understanding about the folding and upliftment of the mountain. Matlab, at the end, we are recognizing the contribution given by the Kober.
है ना, ऐसे नहीं कर रहे कि हम कि इसमें जो दिया गया है ये बेस्ट है क्योंकि न्यू थ्योरी आ गई. नो, बट वी हैव टू ऐड कि इसने जो भी कुछ किया है इट इज इक्वली यू नो सिग्निफिकेंस फॉर द जियोमॉर्फोलॉजिकल स्टडीज, राइट. तो ये हो गया, आई होप गेटिंग इट, है ना, राइट. फिर इसके बाद देखो दिस क्वेश्चन एज वेल, दिस साइस्मिक वेव्स आर द बेस्ट मीन्स टू डिटरमिन द इंटीरियर ऑफ द अर्थ, एक्सप्लेन द रीजंस, है ना. अब पहला कुछ स्टेटमेंट दिया है, दे आर द बेस्ट मीन्स टू डिटरमाइन राइट द इंटीरियर ऑफ द अर्थ, राइट. अब इंट्रोडक्शन एज यू हैव डन कि इट मस्ट बी विद दिस सेस्मिक वेव्स इटसेल्फ, राइट. बट इसमें थोड़ा सा ऑर्डर रिवर्स होना चाहिए. व्हाट यू डिड, पहले तुमने सेस्मिक वेव्स कैसे हेल्प करती है लिखा और फिर डिफाइन किया, है ना. द सेस्मिक वेव्स आर द वेव्स क्रिएटेड बाय द कोलाइजन ऑफ प्लेट्स, फॉल्डिंग एंड एनर्जी रिलीज, राइट. ये तो पहले आना चाहिए, है ना, ये रिवर्स ऑर्डर होना चाहिए. पहले फर्स्ट डिफाइन द सेस्मिक वेव क्योंकि ये की थीम ऑफ द क्वेश्चन, राइट. तो ये एंड देन नेक्स्ट वाला ये जो यहाँ पर ये, बिकॉज इससे आगे हम क्या करेंगे, मेन बॉडी पे अप्रोच करेंगे, है ना. तो मेन बॉडी पे फिर ये वाला पॉइंट विल रादर हेल्प अस इन अ बेटर वे, राइट. फिर उसमें ये भी ऐड किया होगा, देर आर टू टाइप्स ऑफ सेस्मिक वेव्स, है ना, लाइक बॉडी वेव्स एंड सरफेस वेव्स, ठीक है. फिर बॉडी वेव्स में फर्दर दो टाइप, सरफेस वेव में फर्दर दो टाइप, राइट. सो एटलीस्ट बाय मीन्स ऑफ चार्ट ये हम ड्रॉ कर दिए होते, राइट. तो इवेल्युएटर विल गेट टू नो कि ही और शी इज हैविंग अ बेटर आइडिया अबाउट द कंसेप्ट. बेसिक तो आइडिया है, है ना. देन वॉट वी शैल एक्सप्लेन अबाउट दिस. अब यहाँ पर क्या है, वॉट ना, जैसे इसमें ये पॉइंट तो व्हाट दैट इज वेरी मच वेल एक्सप्लेन, है ना, कि इससे ये तो दिख रहा है कि पॉइंट्स आर प्रीटी मच क्लियर टू यू कि जैसे सेस्मिक वेव्स कैसे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं बाय मीन्स ऑफ देयर डायरेक्शन. अगर डायरेक्शन में चेंज हो रहा है तो हम समझ रहे हैं कि अर्थ के इंटीरियर में कुछ चेंज हो रहा है. सेम गोज फॉर स्पीड, सेम गोज फॉर डेंसिटी, सेम गोज फॉर इट्स मैग्नीट्यूड एंड अदर फैक्टर्स एज वेल, ठीक है, देयर प्रेजेंस एंड एब्सेंस. सो द थिंग इज, अब इसको हमको क्या करना है, थोड़ा सा स्ट्रक्चर्ड मैनर में प्रेजेंट करना है. अब इसमें क्या कर सकते थे हम, दैट व्हाइल इफ यू हैव ड्रॉन चार्ट, है ना, बॉडी वेव्स में हमने पी वेव्स एस वेव्स लिखे और यहाँ पे इनकी एक या दो प्रॉपर्टी लिस्ट कर दी होगी, राइट. तो अगेन दैट विल हेल्प इवैल्यूएटर कि अब ये इससे पॉइंट में कंटिन्यूएशन जाएगा. बेस्ड ऑन दिस प्रॉपर्टी नाउ वी आर गोइंग टू टेस्ट द इंटीरियर यू नो नेचर ऑफ द अर्थ सर्फेस, राइट. तो दिस वन, सो यहाँ पे ये है, द सेस्मिक वेव्स ट्रेवल्स द अर्थ इंटीरियर एंड अराइव्स एट अ पर्टिकुलर स्टेशन. द अराइवल ऑफ सेस्मिक वेव्स आर रिकॉर्डेड एट अ डिफरेंट स्टेशन एंड वी कैन नो द मटेरियल इनसाइड इट. चलो फाइन, यस. द कर्व पाथ सजेस्ट दैट द डेंसिटी एंड प्रेशर इंक्रीजेस विद द डेप्थ. अब यहाँ पे वॉट ये आपने लिखा, बट फिर इसमें फिगर या डायग्राम कहाँ है ना. सी कितना स्कोप है, हम कोई चीज विजुअलाइजेशन करके एक्सप्लेन कर सकते हैं, बिकॉज ज्योग्राफी आई बिलीव दैट द सब्जेक्ट ऑफ विजुअलाइजेशन. जब तक हम इसको विजुअलाइज नहीं करेंगे और लाइक यू नो वोंट हेल्प इवैल्यूएटर और समवन एल्स कि वो भी विजुअलाइज करे, तब तक तो वो कंसेप्ट समझ नहीं आएगी, है ना. सो फिगर और डायग्राम दैट ये ऐड हो सकती है इसमें. देन रिफ्लेक्शन इज सजेस्ट द रिफ्लेक्शन ऑफ सेस्मिक वेव्स मीन्स द वेव्स डज नॉट पास थ्रू द सर्टन मैटर्स. अब यहाँ पे S waves does not like does not record at the outer core as we cannot know that it is a liquid core, ठीक है. Then speed or density का relation वाला एक जो connect हो सकता था, क्योंकि that speed increases the density. So based on like the tracing the speed of that particular wave, we can further come to conclusion that which type of state of matter that layer is lying in, है ना. Like for example solid inner core है या outer core है that particular way, ठीक है. Then You have also mentioned the concept of shadow zone, ठीक है? Shadow zone. तो shadow zone क्या होता है? मतलब जिस area में वो waves arrive नहीं करती वो area. हाँ, yes. Shadow means kind of absence of. तो किसका ज़्यादा होता है? P waves और S waves? S waves का ज़्यादा होता है. Good, right. So अब ये ज़्यादा है, but we have to show it by means of figure or diagram as well. ये तो हमने already classroom में किया है ना? You have enough content. फिर हमको ये draw करने में issue क्या? Yes, because adding this thing, अब देखो, I have enough, you know, reasons कि मैं आपको marks ना दूँ इस पर, because there are, you know, ample scope. You will find there is ample scope कि जिसमें हम figure या diagram add कर सकते थे यहाँ पे जो हमने नहीं किए, right? And along with कि यहाँ पे बाकी कुछ points और उसमें add कर सकते थे, ठीक है? अच्छा, एक और चीज़ है, why they are the best means to determine the interior of the earth? ये भी हमने emphasize नहीं किया ना इस पे. Why they are the best means?
इन कंपेरिजन विद अदर्स, क्योंकि बेस्ट मीन्स कब होगा, जब किसी से कंपेयर करेंगे तभी तो बेस्ट मीन्स बनेगा. यू हैव टू एड और राइट देयर व्हाई दे आर बेस्ट मीन, बिकॉज अदर्स आर हैविंग सम लिमिटेशंस, लाइक वोल्केनो लिमिटेशंस है, माइनिंग लिमिटेशंस है ना, या ड्रिलिंग लिमिटेशंस है, या मेट्रोइटिक स्टडी लिमिटेशंस है. सो ऑल दिस अदर सोर्सेज, और जिसको हमने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में डिवाइड किया, दे आर हैविंग देयर ओन लिमिटेशंस. However, the seismic waves in that case carries the best information from the interior. It's like a messenger of the interior of the earth, है ना? And that's the reason कि ये फिर ये हो सकता है, ठीक है? So this way, और इसका फिर conclusion, yes, conclusion में फिर क्या आएगा? Thus, और just like जैसे आपने mention किया है, है ना? By studying the seismic waves, we can know more about the earth interior better and the different states of matter, location and what depth. ठीक है? इसको थोड़ा सा और better कर सकते हैं. So yes, thus the seismic waves are a very significant information carrier. By tracing their information, we get to know about more about the interior, by which we can use it in the economic benefit, societal benefit, disaster management and all other aspects. है ना? देखो इसको और भी उस वे से भी हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं. सो आई होप कंक्लूजन आपको समझ आ रहा है थोड़ा सा ना, मतलब कंक्लूजन कैसे करना है. इट शुड बी यू नो लाइक ए ब्रॉड बेस्ड कंक्लूजन. इट शुड गिव राइज टू कि जो हम चीज़ पढ़ रहे हैं इट इज़ नॉट अ वेरी वेस्ट, रादर इट हैज इवन दैट थ्योरी इज रिजेक्टेड, दैट थ्योरी और दैट प्रोसेस और ये जो सारी चीज है इट हैज सम रिलीवेंस इन द प्रेजेंट एज वेल एज इन द फ्यूचर एज वेल. तो तब क्या होगा ना, हमारा कंक्लूजन ये वेटेड कंक्लूजन होगा, इसमें और ज़्यादा स्ट्रेंथ रहेगी. और कोई डाउट इसमें? श्योर? ओके. सो द थिंग इज कि यहाँ पे जब ना हम डायग्राम ड्रॉ कर रहे हैं तो ट्राई करना, जैसे अभी आई नो कि ये तो अपने मतलब इनिशियल फेज में लिखा है, तो हम डायग्राम को और ज़्यादा एक बेस्ट वे से कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं, इसमें सोच सकते हो ना कि इसमें और किस वे से हम प्रेजेंट कर सकते हैं कि ये डायग्राम है, या मान लो दिस ग्लिप्टोजेनेसिस है ना, लिथोजेनेसिस है, तो इसको हम ना और कैसे बेटर वे में कर सकते हैं, थोड़ा सा मतलब ये शेडिंग 2D वाला केस, तो जिससे इवेल्युएटर विल फाइंड कि हाँ यार मतलब कंटेंट इज गुड इनफ, दैट प्रेजेंटेशन इज गुड इनफ, है ना, एंड बाकी जो एस्पेक्ट है वो भी structured well, everything else. So he is now bound to give you good enough score. Yes? Koi aur doubt? No? Okay. So I think ki aapke ye jo sare doubts honge answer writing ke evaluation ke, na? So ye resolve ho chuke hai. Aur bhi jab bhi aayenge, so always feel free to ask me. Okay? Sure. Thank you.